सब गाएंगे दोहराएंगे अब तेरा जय जयकारा। ऐसा वो ऐसा जैसे जलसा। मैं झूठ बोलना महापाप समझता हूँ और मोदी जी सच बोलना पाप समझते हैं। ये स्थिति है, इतना बड़ा फर्क है, ये कहना है राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का। दरअसल प्रधानमंत्री मोदी लगातार सीएम अशोक गहलोत पर आरोप लगा रहे हैं। पीएम के इन आरोपों पर सीएम अशोक गहलोत ने जमकर पलटवार किया। सीएम गहलोत ने कहा कि मोदी जी राजस्थान की सरकार बने 3 महीने हुए हैं, 5 साल तक ये सरकार गरीबों की, मजदूरों की, किसानों की यूं ही सेवा करती रहेगी। बहुत अच्छे देखते हैं साहब, जननायक के नाम से मशहूर है गहलोत साहब, बहुत अच्छे काम किए उन्होंने, आम जनता को विश्वास में लिया है, दवाएं फ्री करवाई थी, बच्चों की आरटी करवाई थी, सब बहुत अच्छे काम किए थे गहलोत साहब ने, और अभी भी उनके एक छवि है जननायक के रूप में राजस्थान में। मेरी नज़र में एक गांधीवादी आदमी है, उनसे बड़ा कोई लीडर राजस्थान और भारतीय राजनीति के अंदर है नहीं। नरेंद्र मोदी झूठ से जो नेता बने वो हम सब जानते हैं, और अशोक गहलोत जी जो नेता हैं वो जमीनी स्तर के नेता है, जनता में उनका क्रेज है, और अशोक गहलोत जी के नाम पे राजस्थान में 25 की 25 लोकसभा सीटें हम लोग जीत रहे हैं। जो कहेंगे वो हम करके दिखाएंगे, ये राहुल गांधी जी का आदेश है हम सबको। 2 दिन के दौरे में 4 मीटिंग करी है पीएम ने, वहीं इन मीटिंगों में झूठ के अलावा उन्होंने कुछ नहीं बोला। जिस देश में पीएम झूठ बोलेगा उस देश का लोकतंत्र खतरे में होगा, उस देश का संविधान खतरे में होगा, वह देश खतरे में होगा। आपको बता दें कि पीएम मोदी लोकसभा चुनाव के प्रचार प्रसार के लिए राजस्थान के अलग अलग हिस्सों में प्रचार कर रहे हैं, और इस दौरान पीएम लगातार सीएम अशोक गहलोत पर झूठे आरोप लगा रहे हैं, जिन पर सीएम अशोक गहलोत ने पलटवार किया है और उन आरोपों की पोल खोल कर रख दी है। पीएम मोदी जी जुमले बारे आती है, ये भी जुमला है कि मैं गले गले घूम गया हूँ, मैं बाध्यता के बारे में टिप्पणी करता हूँ, पता नहीं क्या कर्जा माफ नहीं हुआ, हम लोग झूठ बोल रहे हैं। मोदी जी 4 मीटिंग करके राजस्थान में, मेरे ख्याल से असत्य के अलावा कुछ नहीं बोला सर राजस्थान में, और जुमलेबाजी करते हैं जब से सरकार बनी तब से, ना तो काला धन आया देश के अंदर, ना धूप और नौकरी मिली, इसका जवाब दे दीजिए। प्राणों से बढ़ के हमको है तू प्यारा, सब गाएंगे दोहराएंगे।